जय श्री श्याम दोस्तों, ये बजाज नॉच 500 वॉट मिक्सर ग्राइंडर डेली यूज के लिए बहुत ही बढ़िया है। इसका मोटर पावरफुल है, मसले और चटनी को स्मूथ ग्राइंड करता है। स्टेनलेस स्टील जार स्ट्रॉन्ग है और ब्लेड्स काफी शार्प है। नॉइस कम है और उसे करना भी इजी है। सिर्फ 2450 रुपए में और मिलती है 2 साल की वारंटी। बाय करने के लिए विजिट कीजिए जय पद्मनाथ स्टील, वरेली, कड़ोदरा, सूरत।